एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल ब्लैक चिल्ड्रन। आज की वीडियो वाई प्रोनाउंसिएशन रूल के ऊपर है कि वाई को हम अलग अलग तरीके से क्यों प्रोनाउंस करते हैं। देखिए, वाई तो एक ही है बट इसके डिफरेंट स्पेलिंग्स में इसके साउंड्स अलग हो जाते हैं। कभी हम उसको या प्रोनाउंस करते हैं, कभी हम उसको शॉर्ट आई प्रोनाउंस करते हैं, कभी हम उसे लॉन्ग ई प्रोनाउंस करते हैं। देखिए, जिस तरह सी के अलग अलग प्रोनाउंसिएशन होते हैं, कभी उसको हम का प्रोनाउंस करते हैं, कभी हम उसको सा प्रोनाउंस करते हैं। इसी तरह जी के भी होते हैं, कभी गा प्रोनाउंस कर रहे हैं, कभी जा प्रोनाउंस कर रहे हैं। इसी तरह वाई के भी होते हैं। ठीक है, तो अगर आपको सी एंड जी के प्रोनाउंसिएशन रूल देखना है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकती हैं। तो चलिए इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, जैसे यहाँ पे मैंने स्पेलिंग्स लिखी हैं, याक, ट्राई, रिप्लाई। अब तीनों स्पेलिंग में आपको एक चीज़ कॉमन दिख रही होगी कि यहाँ पर वाई तीनों में है बट इसके साउंड्स अलग हैं। फर्स्ट स्पेलिंग में हम इसको वाई को या प्रोनाउंस कर रहे हैं, याक। सेकंड में शॉर्ट आई प्रोनाउंस कर रहे हैं, ट्राई। ठीक है, एंड थर्ड स्पेलिंग में लॉन्ग ई प्रोनाउंस कर रहे हैं, रिप्लाई। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? तो चलिए इसके रूल्स बताती हूँ आपको। वाई सेज या, जब भी किसी स्पेलिंग में वाई बिगनिंग में हो या फिर मिडिल में हो तो हम उसको या प्रोनाउंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, याक, येलो, लेयर। यहाँ पे वाई मिडिल में है तो उसको हम या प्रोनाउंस कर रहे हैं। तो बिगनिंग है मिडिल में हो तो उसको हम या प्रोनाउंस करते हैं। ठीक है, फिर वाई सेज शॉर्ट आई। ठीक है, जब भी किसी स्पेलिंग में वाई एंड में होता है और सिंगल सिलेबल में होता है तो हम उसको शॉर्ट आई प्रोनाउंस करते हैं। अब ये सिलेबल क्या होता है? ठीक है, तो बच्चों को सिलेबल का कॉन्सेप्ट समझाना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही बच्चे ये समझ पाएंगे। तो देखिए, सिलेबल होता क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास स्पेलिंग है ट्राई, ठीक है, देन हैप्पी। एक और स्पेलिंग लेते हैं, ऑब्वियसली। ठीक है, तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे? जैसे फर्स्ट स्पेलिंग में को आप कैसे पढ़ेंगे? ट्राई। इसको हम एक बार में बोल रहे हैं, इसे इस स्पेलिंग को हम ब्रेक नहीं कर रहे हैं। ठीक है, ट्राई। तो ये क्या है? सिंगल सिलेबल, यानी इसमें एक सिलेबल है, एक ही बार में हमको बोलना है। ठीक है, देन हैप्पी। अब हैप्पी को कैसे पढ़ेंगे हम? हैप्पी। इसको हम दो भागों में ब्रेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे कितने सिलेबल है? 2 सिलेबल है। ठीक है, मोर देन 1 यानी एक से ज़्यादा सिलेबल है। इसी तरह अगर आप हम ऑब्वियसली को देखें तो इसको हम कैसे ब्रेक करेंगे, कैसे पढ़ाएंगे बच्चों को? ऑब्वियसली। ऑब्वियसली की स्पेलिंग को हमने 3 भागों में ब्रेक किया। ठीक है, ऑब्वियसली। ठीक है, तो इसमें कितने सिलेबल है? 3 सिलेबल है। ठीक है, मोर देन 1 यानी एक से ज़्यादा। इसी तरह कुछ स्पेलिंग में 4 सिलेबल होंगे, कुछ स्पेलिंग्स में 5 सिलेबल होंगे, वो डिपेंड करता है कि कितनी बड़ी स्पेलिंग है। ठीक है, तो ये है सिलेबल का कॉन्सेप्ट। इसे बच्चों को अच्छे से एक्सप्लेन कीजिए तो फिर बच्चे इसके भी वाई प्रोनाउंसिएशन रूल को भी अच्छे से समझ पाएंगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये सिलेबल का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया हो। तो जब किसी स्पेलिंग में एंड में होता है वाई, ठीक है, और सिंगल सिलेबल में होता है, यानी कि जब हम उसे पढ़ते हैं तो उसे हमें ब्रेक नहीं करना पड़े, तो वहाँ पे हम वाई को शॉर्ट आई प्रोनाउंस करते हैं। जैसे ड्राई, फिर फ्राई, शाई। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक ही बार में पढ़ रहे हैं। ठीक है, फिर वाई सेज लॉन्ग ई। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है? जैसे फॉर एग्जाम्पल हैप्पी। तो जब भी किसी स्पेलिंग में वाई एंड में होता है एंड मोर देन 1 सिलेबल होता है, यानी एक से ज़्यादा सिलेबल में होता है, तो वाई को लॉन्ग ई प्रोनाउंस करते हैं। जैसे हैप्पी, इसे आप 2 भागों में ब्रेक कर रहे हैं। ठीक है ना, तो एक से ज़्यादा सिलेबल है तो यहाँ पे हम वाई को लॉन्ग ई प्रोनाउंस करेंगे। ठीक है, जैसे रेनी, रेनी 2 भागों में ब्रेक किया। जैसे पैनी, इसे भी हम 2 भागों में ब्रेक कर रहे हैं, पैनी। ठीक है ना, तो एक से ज़्यादा सिलेबल है तो यहाँ पे वाई के साउंड्स क्या हो जाएंगे? लॉन्ग ई। आई होप आप लोग को कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा हो। ठीक है, तो चलिए एक वर्कशीट के ज़रिए आप बच्चों को ये वाई प्रोनाउंसिएशन जो रूल है उसको आसानी से एक्सप्लेन कर सकती हैं। जैसे आप एक वर्ड शॉट बना लीजिए, वाई सेज आई एंड वाई सेज ई। ठीक है, एंड बच्चों को कुछ वर्ड्स दे दीजिए, यहाँ पे बॉक्स बनाकर कुछ वर्ड्स दे दीजिए एंड बच्चों को चूज़ करना है कि कौन सा शॉर्ट आई में जाएगा एंड कौन सा लॉन्ग ई में जाएगा। ठीक है, तो देखिए जैसे यहाँ पे है शाई, तो ये क्या सिंगल सिलेबल का वर्ड है, इसे ब्रेक नहीं करना पड़ रहा पढ़ने में, तो शाई को कहाँ डालेंगे हम? शॉर्ट आई में।
ठीक है। सेकेंड वर्ड क्या जा रहा है? ड्राई, देन फ्राई, ठीक है। फिर लॉन्ग ई में कौन से वर्ड जाएंगे? प्रीटी, इसको हम दो भागों में तोड़ रहे हैं, प्रीटी, ठीक है ना। तो ये कहाँ जाएगा? लॉन्ग ई में जाएगा। फिर डेजी, ठीक है, एंड सॉरी, ठीक है। तो इस तरह की आप बच्चों को वर्ड शॉर्ट्स बना के दीजिए एंड प्रैक्टिस करवाइए। इसी को आप थोड़ा फन में कन्वर्ट कर सकती हैं कि आप यहाँ पे वर्ड्स के चिट्स बना लीजिए एंड 2 कॉलम बना लीजिए एंड बच्चों को यहाँ पे चूज़ करने के लिए बोलिए एंड गम से चिपकाने के लिए बोलिए। तो इसमें भी बच्चों को बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को आज का कॉन्सेप्ट समझ में आया हो कि वाई प्रोनाउंसिएशन रूल क्या होता है। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।